जो है यहाँ पर पहले बहुत सारे शेर रहा करते थे, लेकिन क्योंकि अब यहाँ इंसानों ने आने जाना शुरू कर दिया है, इसलिए यहाँ पर अब इंसान घूमते हैं और यहाँ पर कोई भी जंगली जानवर नहीं है। सो अभी आप और देखिए, मैं रातों से अभी हम लोग एक और जगह चलते हैं। चलिए यहाँ से भी देखिए आप लोग सब। यहाँ देख सकते हैं कितना यूट्यूब इनका चैनल है, यूट्यूब इनका चैनल है, वो अपने ये कर रहे हैं, ब्लॉगिंग कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप लोग कितना सुंदर नज़ारा है, इधर उधर पूरा पूरा बहुत अच्छा नज़ारा है। उधर भी देखिए बहुत बड़ी पहाड़ी है और भी यहाँ ढेर सारी पहाड़ी है, आप लोग देख ही सकते हैं कितनी अच्छी जगह है ये। अभी मैं आगे का भी और ज़्यादा दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं पहले इस वीडियो का लाइक बता दे रहा हूँ, इसका लाइक एम है 10 लाइक्स। तो 10 लाइक जैसे कंप्लीट होगा एक और नई वीडियो पे मैं काम शुरू कर दूंगा, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और कमेंट्स का एम मैं रखता हूँ 100 कमेंट्स, तो 100 कमेंट्स आ जाने चाहिए पूरे। अभी आप लोग देखिए इस ब्लॉग के अभी दोस्तों इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। तो आपको बाय बाय, टाटा, सी यू लेटर। और इस वीडियो को लाइक करना जरूर मत भूलिएगा। तो बाय बाय।